अस्सलाम वालेकुम जी। हम इस वक्त 12 मरला की साइट पर मौजूद हैं। आज हम आपको ताज़ा अपडेट दे रहे हैं कि यहाँ प्लस्तर का काम तेज़ी से जारी है। दीवारों की फिनिशिंग वाज़े तौर पर देखी जा सकती है और काम बड़ी सफाई के साथ किया जा रहा है। पिछली वीडियो में हमने आपको बताया था कि प्लस्तर का लेवल कैसे चेक किया जाता है, तो आज हम आपको इसी हवाले से साइट का विजिट करवा रहे हैं ताकि आप खुद भी काम का मेयार देख सकें।